हेलो दोस्तों, ठंड और खांसी में असरदार घरेलू नुस्खा है काढ़ा। ये होममेड सिरप शरीर को राहत देता है। पूरा वीडियो देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले डालें पानी, अब डालें गुड़, फिर डालें अजवाइन, अब डालें हल्दी, इसके बाद डालें काली मिर्च, लौंग, दालचीनी और इलायची, इसके बाद डालें काला नमक, फिर डालें तेज पत्ता, अब डालें कटा हुआ अदरक और अंत में डालें सौंफ। अब काढ़े को धीरे धीरे चलाएं और उबाल आने दें ताकि सभी मसाले पानी में अच्छे से मिल जाए। अब काढ़े को छन्नी से छानकर छोटे कप में निकालें। ये ठंड खांसी में राहत देता है और शरीर को मजबूत बनाता है। वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें।